प्यारे दोस्तों, मैं प्रीति आज आपको एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन देने आई हूँ। दोस्तों, हमारी कंपनी एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाती है जिसका नाम है धूनी रतन। यह आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसको बनाते समय हमने इसमें बहुत ही अच्छी 9 बहुमूल्य और पवित्र जड़ी बूटियाँ डाली हैं, जैसे लोबान, गुग्गल, जटामासी सुगंध वाला केसर, जावित्री, चंदन, कपूर इत्यादि। इसके उपयोग करने से हमारे घर में सुख शांति बनी रहती है, व्यापार में वृद्धि होती है और पशुपालन में भी हमें फ़ायदा मिलता है। इसके उपयोग से हमारे चारों तरफ नेगेटिव एनर्जी नष्ट हो जाती है और एक मनमोहक खुशबू फैलती है। आपको ऐसा लगेगा कि आपने हवन कराया हो। आजकल हवन कराना इतना आसान नहीं है, इसलिए हमारी कंपनी ने यह प्रोडक्ट बनाया है। इस प्रोडक्ट की कीमत है मात्र 150 रुपये। यह पैकेट आपका कम से कम 1 महीना आप यूज कर सकते हैं। यदि आप ख़रीदना चाहते हैं तो आप हमें अमेज़ॉन पर ऑनलाइन मंगवा सकते हैं या आप हमारी कंपनी के नंबर पर फ़ोन करके मंगवा सकते हैं। बड़ी लाभकारी है। अरे